मैं कल की घाटी कहती और कहती जलधाराएं, समुद्र मंथन से निकला था जब तीव्र विष का प्याला, पात्र सरल था तीक्ष्ण गरल था उठती विष की ज्वाला, कालकूट के तीव्र प्रभाव देख भाग गए सब भय से, त्राही त्राही करते सब देव व्यथा सुनाए मृत्युंजय से, तीव्र उष्मा हलाहल की शिव से भी सही न जाए, पिया हलाहल महादेव ने सृष्टि का हर लिया सब संकट, उसने तन से स्वेद गिरा जहाँ कहलाया अमरकंटक, धन्य अमरकंटक की भूमि, धन्य हो गिरिराज मैकल जिसकी पुत्री नर्मदा, महाकाल के स्वेद से जन्मी शिव कन्या सुरवाहिनी, हृदय प्रदेश की जीवन रेखा रीवा मोक्षदायिनी, अमरकंटक से जन्म हुआ जब छोटी निर्मल धार चली, दृढ़ निश्चय चीर कुंवारी पश्चिमगामी धार चली, तीव्र वेग से हुई प्रवाहित पाहन पर करते घात चली, अपभ्रंश घाटी से निकली रस्ते जल प्रपात चली, जबलीपुरम आई नर्मदा प्रपात धुआंधार हुआ, संगमरमरी घाटियों का सृष्टम सिंगार हुआ, सतपुरा की शक्ति हो तुम विंध का वरदान भी, पाप का तुम नाश करती करती हो कल्याण भी, मत्स्य पुराण में है ये वर्णन दर्शन से कटते हैं पाप, मालवा की उर्वर भूमि सब आपका है प्रपात, स्कंद पुराण रीवा खंडे में वेद व्यास ने गुणगान किया, ओमकारेश्वर पहुँची मैया शिव ने स्वयं प्रणाम किया, तेरा हर एक कंकर संकर पाहन साली ग्राम है, होने पवित्र पावनी गंगा करती तेरा ही स्नान है, पुण्य पावन घाट तेरे रहते हैं जहाँ ऋषि मुनि, तेरी परिक्रमा करते पूरी और रमते हैं धुनी, समुद्र देव ने अंक भर लिया माँ रीवा तब शांत हुई, भृगु कक्ष के किनारे सागर में जल लय हुआ, सोमनाथ की दृष्टि पाई बूंद बूंद शिवमय हुआ।